सिर्फ 2 मिनट में खांसी से छुटकारा। दवा से नहीं, ये घरेलू नुस्खा अपनाइए। दवाई से आराम तो मिलता है, लेकिन साइड इफ़ेक्ट भी आते हैं। असली राहत है इस घरेलू नुस्खे में। शहद गले की जलन को शांत करता है और बैक्टीरिया से बचाता है। काली मिर्च बलगों को ढीला करती है और खांसी तुरंत कम करती है। 1 चम्मच शहद में 1 चुटकी काली मिर्च मिलाइए और धीरे धीरे चाटिए। 2 मिनट में खांसी की टेंशन खत्म। ऐसे और नुस्खों के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। थैंक यू।